شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم آمين. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين اما بعد اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ ہر جمعہ عشاء کے بعد ہونے والے اس درس میں ہم شامل ہیں اور یہ جو دروس HEWC کی طرف سے ہوتے ہیں اس کا مقصد یہ ہے کہ یہاں کے معاشرے سوسائٹی کے لوگوں کو دیندار بنایا جائے اور جیسے کچھ خاص کر ہمارے ان علاقوں کی حالت ہے محلوں کی حالت ہے اس کے بارے میں ہم سب لوگ اچھی طرح جانتے ہیں تو انہی کوششوں میں سے ایک اور کوشش جو ہمارے ساتھ ہوتی ہے وہ ڈور ٹو ڈور اصلاح کی بھی بات ہے تو ضرورت اس بات کی ہے کہ اس کوشش کو اور تیز بنایا جائے تاکہ سارا معاشرہ سدھر سکے ابھی میں آٹو میں آیا تھا تو اس سے میں نے جو کہانی سنی بہت عجیب کہانی کہا کہ ہم چار بھائی بہن ہیں ماں باپ دونوں آپسی نزاع اختلاف کی وجہ سے الگ ہو گئے اور بھائی سب ادھر ادھر بکھر گئے کسی نے غیر مسلمہ سے شادی کر لی کوئی گلے میں کچھ پہن کے گھوم رہا ہے شراب میں مست ہیں باپ ادھر کوئی بیٹا ادھر ایسی عجیب حالت ہے تو خاص کر شراب نوشی جو بڑی عام طور سے بعض مسلمانوں میں دیکھی جاتی ہے اس کے تعلق سے لوگوں میں شعور پیدا کرنا ضروری ہے کہ کیسے اللہ تعالیٰ نے اس کی حرمت کی ہے کیسے یہ چیز حرام ہے کیسے یہ گھروں کو خاندانوں کو تباہ و برباد کرتی ہے تو انشاءاللہ ایسے بہت ساری چیزیں جو ہم معاشرے میں دیکھتے ہیں کوشش کریں کہ اس کے ختم کرنے کی ہم کوشش کریں اللہ سے توفیق طلب کریں کہ اللہ تعالی ہمارے بازوؤں میں طاقت دے ہمت دے حوصلہ دے کہ ہم خود سنوریں اور معاشرے کو سنوارنے کی کوشش کریں آج کے اس مجلس میں ہمارے پاس جو موضوع ہے ٹاپک ہے یہ گزشتہ ٹاپک کا تتمہ اور خلاصہ ہے اور گزشتہ ٹاپک میں جو ہم نے سنا شہادت عمر رضی اللہ عنہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل سنے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو فضیلتیں احادیث میں آئیں اسے سنا آپ کی پیدائش سنا آپ کا اسلام لانے کا سبب جو تھا وہ باتیں سنی کیسے آپ قرآن سے متاثر ہوتے تھے وہ باتیں سنی کیسے نیڈر اور بے باک تھے کہ آپ سے پہلے جو مسلمان ہوتے تھے وہ لوگ مکے سے نکلتے ہوئے کسی کو بتاتے نہیں تھے خاموشی سے مکہ سے نکل کر ہجرت کر کے مدینہ آ جاتے تھے لیکن عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہجرت کیا تو کعبہ مقدسہ گئے کعبہ مقدسہ میں ادھر ادھر بیٹھے ہوئے سارے مشرکوں سے کہا کہ دیکھو میں فلاں وقت ہجرت کرنے جا رہا ہوں اگر کسی کو اپنی جان پیاری ہو تو وہ میرا سامنا کر کے دیکھ لے ساروں کو بتا بتا کر عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہجرت کیا کہا کہ اسلام کمزور تھا لیکن عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مسلمان ہوئے تو مسلمانوں کو ہمت آ گئی حوصلہ آ گیا اور پھر ایک طرح کا ان کے اندر جوش آ گیا کہ کھل کر ببانگ دہل وہ اسلام کا اعلان کر سکیں برکیف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی تعریف کی یہ ساری باتیں گزشتہ درسوں میں ہم سن چکے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہا کہ عمر فی الجنہ عمر جنتی ہیں ماشاء اللہ کتنی بڑی اور احادیث ہم سن چکے ہیں صحیح بخاری اور مسلم کی حدیث ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بینما انا نائم میں سو رہا تھا کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ ایک عورت ہے جنت میں ایک محل کے کنارے وہ عورت وضو بنا رہی ہے تو
तो मैंने पूछा कुल तो लिमन हादल कस्र, मैंने पूछा कि ये महल किसका है, जन्नत, जन्नत में भी वो खुशनुमा महल। तो मैंने पूछा कि जन्नत में महल किसका है, कालू लि उमर, लोगों ने कहा कि ये उमर के लिए, नहीं बताया गया अल्लाह के नबी सल्लम की उमर के लिए। फ़ज़कर तो अल्लाह के नबी सल्लम फरमाते हैं कि मुझे तुम्हारी गीरत याद आ गई, मैं वहाँ से पलट गया। तो उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा अलैका अग़ार, अल्लाह के नबी सल्लम आप पर मैं गीरत करूँगा। तो अल्लाह के नबी सल्लम ने पहले तो ये बता दिया कि उमर जन्नत में है, उमर के लिए जन्नत में महल है, अल्लाह की ये सारी नेमतें हैं जो बताई गई। इसी तरह सही बुखारी और मुस्लिम की एक और हदीस, बैनमा अना नाइमुन शरिबतु लबन, तो कहते हैं कि मैंने ख्वाब में देखा कि मैंने दूध पिया और इतना शराबूर, इतना इतना मैंने पिया कि नाखूनों से वो दूध का असर दिखने लगा, यानी बिल्कुल पेट भर मैंने पिया। और फिर मैंने उसको उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले किया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उमर को। तो उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस ख्वाब की ताबीर क्या है। ख्वाब की ताबीर होती है, बहुत सारे लोग ख्वाब देखते हैं, अच्छे लोग अच्छे ख्वाब देखते हैं, पागल लोग पागल ख्वाब देखते हैं, और हमको भी परेशान करते नहीं कि रोज़ाना, कुछ लोग हैं रोज़ाना ख्वाब भी देखते हैं। तो आपको रोज़ाना ख्वाब दिखता है, दिखता रोज़ाना नहीं दिखता। तो हर ख्वाब की ताबीर हम बयान नहीं कर सकते, एक आध ख्वाब की ताबीर अल्लाह के नबी सल्लम ने बयान की हो। रोज़ाना ख्वाब अगर किसी को दिखता है तो हम कहाँ से हर दिन ख्वाब की ताबीर लाएँ। तो उस ख्वाब की ताबीर बयान की गई तो कहा कि अव्वल तो हो बिल इल्म, मैंने उसकी तावील इल्म से की है, अल्लाह के नबी सल्लम का जो इल्म था। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लम ने वो दूध का प्याला हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को दिया। इसी तरह एक और चीज़ जिसके बारे में कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और ख्वाब भी देखा जिसमें वो कहते हैं कि बहुत सारे लोग मेरे पास पेश किए गए और मैंने देखा कि सारे लोग कमीज पहने हुए हैं, किसी की कमीज यहाँ तक है, किसी की कमीज यहाँ तक है, लंबी लंबी कमीजें पहने हुए हैं। तो उन्होंने पूछा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी तावील क्या है, ताबीर क्या है। तो उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की कमीज बड़ी लंबी, कहा कि अद्दीन, इससे मुराद दीन है, और क्या गारंटियां चाहिए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की फजीलत के लिए और क्या हदीसें चाहिए, जन्नत हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जन्नत की खुशखबरी मिल गई, और इल्म जो अल्लाह तआला ने उनको दे दिया, और दीन जिसके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया। तो इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह हदीस जिसको बुखारी और मुस्लिम दोनों ने रिवायत किया है, कहते हैं यबन अल खत्ताब वल्लज़ी नफ्सी बियदे मा लक़ियका अश्शैतान सालिकन फिल जन्नत, कहते हैं कि ऐ खत्ताब के बेटे, शैतान तुम्हारे किसी रास्ते में मिलता है तो जब तुम्हें देख लेता है तो वो रास्ता बदल कर चल जाता है। कौन? शैतान। शैतान जिससे हम डरते हैं वह हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को किसी रास्ते में देख लेता है तो शैतान भी किससे डर जाता है, खत्ताब के बेटे से डर जाता है। ये ईमान है, ये इल्म है जो अल्लाह ताला अता करता है। इल्म हो तो शैतान, भले वो इंसानों में से हो या शैतानों में से हो, हमसे डरने लगते हैं। बरकैफ ये सारी फजीलतें थीं जिसकी हदीसें हमने सुना, और इसमें से गुज़श्ता, इसमें बहुत सारी बातें गुज़श्ता दरसों में हमारे साथ आ चुकी। आज के इस मुहावरे में, आज के इस बयान में जो चीज़ हमारी खसूसी जिस पर हमें तवज्जो देनी है कि उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत के बाद शहादत कैसे हुई, ये सारी बातें हमने सुना। आपको मालूम होगा कि उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने दौर खिलाफत में किसी मजूसी को मदीने में दाखिल होने नहीं देते थे, मदीने में कोई मजूसी दाखिल नहीं होने देते थे। मुग़ैरा बिन शोबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सिफारिश कर ली एक मजूसी के बारे में, वो अच्छा फ़नकार है, बहुत अच्छा काम करता है, नक्काश भी है, लोहार भी है, बढ़ई भी है। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इजाज़त दे दी। तो इस इजाज़त का नुकसान ही हुआ कि वो मदीना आया
मदीना आने के बाद मुग़ीरा बिन शोबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उससे कहा कि तुम काम करो, रोज़ाना इतने पैसे हमको दे दो। तो उनके उनका वो ग़ुलाम था, तो वो काम करता था। एक मरतबा हज़रत उमर फ़ारूक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास आया और आकर कहा कि मुग़ीरा बिन शोबा रज़ी अल्लाह अन्हु जो हमारे सरदार हैं, यजमान हैं, मुझसे बहुत ज़्यादा पैसा लेते हैं, तो आप उसमें कुछ तख़फ़ीफ़ करें, कम करें। तो उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पूछा कि तुम कितना देते हो, क्या क्या काम तुम्हें आता है? उसने बताया कि ये काम मैं करता। बोला कि ये कोई ज़्यादा तो पैसे नहीं हैं। तो फिर उससे कहा कि मुझे पता चला कि लोग कहते हैं कि तुम चक्की बनाते हो। पहले ज़माने में चक्की हवे से चलती थी, लोग घुमाते थे। अभी भी तो जो बस फैन है जो हवे से चलते हैं ना, सो तो उसने कहा कि हाँ मैं बनाता हूँ, और मैं आपके लिए कैसी चक्की बनाऊँगा जो बड़ी मशहूर होगी, क़ियामत तक चलेगी। तो उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु समझ गए, उन्होंने लोगों से कहा कि ये मुझे धमकी दे रहा है, ये मुझे क्या कर रहा है, कत्ल की धमकी दे रहा है। वो अल्लाह का दुश्मन गया और उसने एक चाकू बनाया, लोहार था, चाकू ऐसी बनाया जिसके दो सर थे, और उसे जहर में भिगोया, और आयन फजर के वक्त उसने आकर हज़रत उमर फ़ारूक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को छुपा बैठा था, अंधेरा ज़माना था, तो उसने हज़रत उमर फ़ारूक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद किया। कई मार उसने मारे और तकरीबन 12 सहाबा को उसने हज़रत उमर फ़ारूक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ उसने छुरा घोंपा, जिसमें से 6 सहाबा मौके पर शहीद हो गए हज़रत उमर फ़ारूक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ। और मौका ये था कि मौत तो आनी यकीनी है, लेकिन उमर फ़ारूक़ रज़ी अल्लाह ताला नमाज पढ़ा रहे हैं, अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को आगे किया ताकि वो नमाज मुकम्मल कर लें। और एक सहाबी थे जिन्होंने उस पर चादर डाल दी ताकि उसे पकड़ सके। जब उसने देखा कि मैं पकड़ा गया हूँ, तो उसने अपने आप को भी क्या किया, छुरा घोप के अपनी जान ले ली। उसके बाद हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु 3 दिन तक ज़िंदा रहे, 3 दिन तक बक़ायदे हयात रहे, और अंतड़ियाँ बाहर आ चुकी थी, नबीस पिलाई जाती थी, लेकिन अंतड़ियों से बाहर निकल जाती थी। लोगों को वसीयत करते रहे, आपके बाद कौन इस उम्मत की जिम्मेदारी संभालेंगे, उसको भी उन्होंने लोगों को बता दिया। और फिर उमर फ़ारूक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने चाहा कि आप उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के कमरे में दफन हो, उसकी इजाज़त ली गई, उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने उसकी इजाज़त दे दी। बरकैफ़ ये आदमी था अबू लुलू मजूसी, अबू लुलू मजूसी फ़ैरोज़ जिसका नाम था, उसने हज़रत उमर फ़ारूक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद किया। उमर फ़ारूक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इसीलिए कहा अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लम यजअल मनियती बियदि रजुलिन यदअी अल-इस्लाम, अल्लाह ताला की तारीफ है कि मेरी मौत उस आदमी के हाथों आई है जो इस्लाम का दावा नहीं करता है, क्या नहीं है, मुसलमान नहीं है। थुम्मा क़ाल लिब्ने या अब्दुल्लाह उन्ज़ुर मा अलैया मिन अद-दैन, फिर अपने बेटे से बुलाकर बोल रहे हैं कि अब्दुल्लाह बिन उमर, ऐ मेरे बेटे ज़रा देखो कि मेरा कितना कर्ज़ा बाकी है, मेरा कितना कर्ज़ा बाकी है। तो पहले लोगों पर ऐसे कर्ज़े होते थे, ये अपनी ज़ात के लिए नहीं होते थे, उम्मत के लिए फ़ुक़रा मसाकीन उनके पास आते थे, इधर से उधर से लेके दे देते थे। तो कहते हैं फ़हसबू फ़वजदूहु सित्ततन व थमानीन अल्फन, 86,000 दिरहम उनके ऊपर या दीनार उनके ऊपर कर्ज़ा था। तो उन्होंने अपने बेटे को बुलाकर पूछा, वह कहा कि देखो ये कर्ज़ा बनी आदि से मांग करके अदा कर दो, अगर बनी आदि से मांग कर अदा करने में पूरा ना हो तो कुरैश से मांगो, कुरैश से मांग कर अदा कर दो, और उसके अलावा किसी से मत मांगो। यही दो कबाइल हज़रत उमर फ़ारूक़ रज़ी अल्लाह ताला ने कहा कि इन दोनों से मांग कर अदा कर दो, उसके अलावा किसी से ना मांगो। तो कहते हैं उसीब उमर यौमुल अरबिआ लिअरबई बकीना मिन ज़िल हिज्जा,
ذوالحجہ کے چار دن باقی تھے, وہ پیر کا دن تھا یعنی منگل کا دن تھا, یعنی چہارشنبے کا دن تھا جس دن ان کے ساتھ یہ حادثہ پیش آیا, اور چہارشنبے کے دن انتقال ہوا تو اتوار کے دن تدفین ہوئی. کتنے دن زندہ رہے؟ چار دن. تو محرم شروع ہو چکا تھا. وَلَهُ ثَلَاثٌ وَسِتُّونَ سَنَةً, 60 پر 3 سال آپ کی عمر تھی. وَقِيلَ سِتُّون وَسِتُّونَ سَنَةً وَصَلَّ عَلَيْهِ صُحَيْبٌ فِي الْمَسْجِدِ, صحیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسجد میں ان کی جنازے کی نماز پڑھائی. یہ تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات تھی. اس کی کچھ باتیں گزشتہ درس میں ہم سن چکے ہیں. میں سارے دوست و احباب سے گزارش کروں گا کہ آپ پہلے کا جو درس ہمارا ہے اسے ضرور سنیں, اس میں بہت ساری باتیں ہیں جو اس سے جڑی ہوئی ہیں. اس ٹاپک کا جو دوسرا حصہ ہمارے ساتھ ہے, کیسے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فتنوں کو روکا, کیسے فتنوں کا انسداد کیا, کیسے فتنوں کو روکنے کی کوشش کی, اسی کو آج ہم اپنے زمانے میں اپنائیں گے تو کچھ کر سکیں گے. یہی فائدہ ہوتا ہے خلفائے راشدین کی زندگیوں کو پڑھنے کا. سب سے پہلے کہتے ہیں, عن شقیق بن سلمہ قال سمعت حذیفہ رضی اللہ عنہ, حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, کنا جلوسا عند عمر رضی اللہ عنہ, کہتے ہیں کہ ہم اللہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سارے صحابہ سے پوچھا, ایوکم یحفظ قول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی الفتنہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنے کے بارے میں بہت ساری باتیں کہی ہیں, تم میں سے کون ہے جو فتنے کے بارے میں جانتا ہے؟ صحابہ سے پوچھا. قلت انا, حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں جانتا ہوں فتنے کے بارے میں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا ہے. كما قال قال انك عليه او عليها لجريء, قلت فتنه الرجل في اهله وماله وولده, جہاں تک آدمی کا اپنی آزمائش ہے, آدمی اپنے گھر والوں میں, اپنے مال میں, اپنے بچوں میں, اپنے پڑوس میں آزمایا جاتا ہے. آپ اپنے بچے سے آزمائش میں آزمائے جاتے ہیں, اپنے گھر والوں میں, اڑوس پڑوس میں آزمائش ہوتی ہے. یہ تو آزمائش ہے, وہ نہیں ہے. یہ آزمائش, یہ فتنے, اس کا کفارہ نماز ہے, اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دیتا ہے, صدقہ ہے. لیس ھذا اریت, عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یہ فتنہ میں مراد نہیں لے رہا ہوں, میں یہ کہہ رہا ہوں, ولکن الفتنۃ التی تموج کما یموج البحر, میں اس فتنے کی بات کر رہا ہوں جو سمندر کی طرح اٹھے گا, سمندر کے موجوں کی طرح اٹھے گا. لیس علیک منہا بأس یا امیر المؤمنین, تو انہوں نے کہا کہ امیر المؤمنین اس سے آپ کو کوئی نقصان نہیں ہے. ان بینک وبینہا بابا مغلق, آپ اور فتنوں کے بیچ میں ایک دروازہ ہے, وہ دروازہ بند ہے. تو کہنے کا مطلب یہ تھا کہ آپ جب تک ہیں فتنے نہیں ہوں گے, فتنے نہیں ہوں گے. تو جیسے آج ہم دیکھتے ہیں, ہمارے پاس بڑے بڑے علماء تھے جو دنیا سے جا چکے ہیں, وہ جب تک تھے ہمارے پاس فتنے نہیں تھے, نہ جماعتوں میں تھے نہ ہمارے اپنوں میں تھے. جب وہ دنیا سے گئے تو ہر ایک بل سے ایک ایک آدمی نکل رہا ہے, ہر سوراخ سے ایک ایک فتنہ نکل رہا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو بچائے رکھے, اللہ تعالی شیخ محترم کی مغفرت فرمائے. یہی بات کہی گئی کہ جو فتنے ہیں بابن مغلق, تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یہ جو دروازہ ہے وہ دروازہ کھولا جائے گا یا توڑا جائے گا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کہ میرے اور فتنوں کے بیچ میں ایک دروازہ ہے. اب دروازہ کی دو ہی صورتیں ہیں, یا تو اس دروازے کو ڈور کو توڑا جائے یا تو اسے, تو کہتے ہیں قال یکسر, حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ دروازہ توڑ دیا جائے گا. بہت ساری بھید کی باتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
हुदैफा बिन यमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बताते थे। قال اذن لا يغلق ابدا, अगर दरवाजा खोला जाता है तो बंद भी किया जाता है, लेकिन जब तोड़ा जाता है तो बंद करना मुश्किल है। तो उन्होंने कहा कि अब मालूम होता है कि उसे बंद नहीं होगा। अकान उमर يعلم الباب؟ قال نعم كما ان دون الغد الليله। तो इस हदीस के बयान करने के बाद कहते हैं कि ये फितनों का जो दरवाजा था वो कौन थे? उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु थे। उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के अंदर चार सिफात हैं जो आपकी पूरी जिंदगी पढ़ने से मालूम होती है। उलमा ने बड़ी बड़ी किताबें लिखी, ये किताब मैंने देखा 640 पेजेस की किताब है हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु पर। एक है मुआफ़क़त उमर, बहुत सारी बातें जिसमें अल्लाह तआला ने मुआफ़क़त की। एक चीज जिसके बारे में कहते हैं तयक्कुज़ दाइम, उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु हमेशा अलर्ट रहते थे, यानी काफिरों के मकर और फरेब को समझते थे। इस्लाम के मुहाफिज, इस्लाम की हिफाजत करने में हमेशा हमेशा अलर्ट रहते थे। वो उन रास्तों को जानते थे जहां जहां से इस्लाम को खतरा होता है। ये एक मुस्लिम नौजवान के लिए जरूरी है। ख्वाबे खरगोश में हम सो जाएं, अरे हमको क्या है, वो देख लेगा, वो बोलेंगे वो देख लेगा, कोई नहीं देखेगा। अपना अपना सारा इस उम्मत का रखवाले सारों को करनी पड़ेगी। लेकिन इसके बारे में कहते हैं तयक्कुज़ दाइम, अल्लाह हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हमेशा अलर्ट रहते थे। थोड़ी सी भी अगर कहीं से फितने का अंदेशा होता तो उसको ख़त्म कर देते थे। नंबर दो, हुस्न क़िरा लिल मुस्तक़बिली व तबय्यन लिल अवाक़िब। उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जिसे दूर रस निगाहें कहती हैं कि आइंदा कैसे होगा, कैसे इस कैसे हालात बनेंगे, अवाकिब पर अंजाम पर नज़र रखते थे। लोग दो तरह के होते हैं, कुछ लोग जाहिर ही देखते हैं, आज चले गया तो बस है, आज काम हो गया तो बस है, कुछ लोग ऐसा नहीं करते हैं। कुछ लोग 10 साल, 5 साल, 2 महीने, 5 महीने, उसके बाद के हालात को देख कर अब का फैसला करते हैं। तो हमेशा एक मोमिन दूर रस निगाहों से, दूर रस नताइज पर हमेशा नजर रखे कि आइंदा के हालात कैसे होंगे। सुरा व हस्मुन फिल अमल। नंबर तीन, काम करने में जल्दी करना। ये हमारे पास, ये बड़ी सुस्ती और काहिली हमारे पास मौजूद है। हम लोग बोलते थे आज का काम कल पर मत टाल, आज कल पर नहीं साल पर टालते हम। तो ये चीज हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु पर नहीं थी। सुरा, कोई काम करना है इमरजेंसी में, फौरन उस काम को कर देते थे और उस काम को बिल्कुल ख़त्म कर देते थे और कोई गुंजाइश वहाँ बाकी नहीं रहती थी। चिंगारी हो, जब उस आग को बुझाई जा सकती है, जब आग फैल जाए तो आग का बुझाना बड़ा मुश्किल है। तो कोई भी काम हम लोग ज़िंदगी में, मैं सारे दोस्तों से कहूँगा कि किसी भी काम की तरफ बुलाया जाए तो पहले आवाज़ में आप लब्बैक कहें, सुस्ती काहिली छोड़ें कि नहीं आज नहीं कल कर लेंगे, कल नहीं परसों कर लेंगे। आज आज का ज़माना वो नहीं है, अब का ज़माना, अब वक्त की, वक्त का तकादा या नहीं, वक्त का तकादा यह है कि अभी इसी वक्त उस काम को बजा लाना है। ये चीज़ उनमें थी। उसके बाद एक और चीज़, इल्म शरई। उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को इल्म अल्लाह तआला ने अता किया था। आज हमारे पास इल्म की बहुत कमी है, इल्म और भी मज़ीद हमको इल्म चाहिए, इल्म के अंदर गहराई चाहिए। और इल्म है जिसकी वजह से अल्लाह आपकी हिफाजत करेगा, शैतान के हथकंडों से आप बच सकेंगे। तो इसीलिए वो कहते हैं हाज़िह सिफ़ात जअला उमर रज़ी अल्लाहु अन्, यही वो चंद चीज़ें थीं जिसकी वजह से उमर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु दरवाज़ा बनकर खड़े हुए थे, फितने की रुकावट बने हुए थे, फितने उनकी ज़मीन उनके उनके ज़माने में नहीं थे। इसी तरह मनउ फितनतुल कौल, मनउ फितनतुल कौल। यहाँ एक बात कहते हैं कि उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में कोई दीन की बात कर नहीं सकता। दीन की बात मतलब उलमा हैं दीन की बात करेंगे, जाहिल लोग दीन की बात नहीं करेंगे। आज हमारे पास जाहिलों की बड़ी टीम है, वही लोग सब बातें करते हैं, आलिम लोग बेचारे खामोश बैठे हैं। तो अगर आलिम बोले
जाहिल खामोश रह जाए तो सारे फितने ख़त्म हो जाएंगे। तो उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माने में कोई दीन की गलत तर्जुमानी नहीं कर सकता था। जैसे यहाँ इन्होंने लिखा कि सूरह ज़ारियात वज़ारियात ज़रवन फलहामिलात विक़रा, सूरतुल ज़ारियात आयत नंबर 2। इस आयत का वो ज़माने में एक आदमी ने गलत माना मतलब निकाला, तो कहते हैं फ़माल इलई व हसर अन ज़िराए। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उसे पकड़ा, आस्तीन चटा, हाँ क्या किया, आस्तीन चढ़ा लिया। फलम यज़ल यजलिदु हत्ता सक़तत इमामतु, अब उसे कोड़ा लेकर मारने लगे यहाँ तक कि अमामा गिर गया हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला। क्या क्या उसने गलती, कुरान की एक आयत का गलत माना, गलत माना नहीं मतलब। कहते हैं तुम قال واحملوه حتى تقدموه بلاده ثم ليقم خطيبا, फिर उसके बाद हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने खुतबा देते हुए कहा इन صبيغا ابتغى العلم فاخطا, उसका नाम सबीग था, उसने इल्म हासिल करना चाहा लेकिन गलती की। उसका मकसद अच्छा था इल्म हासिल करना, लेकिन क्या किया, गलती की। तो इल्म हासिल करने वालों से हासिल किया जाता है, गलत लोगों से आप इल्म नहीं सीख सकते हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं क्या भाई, क्या अच्छा है ले लेना भाई, क्या बुरा है छोड़ देना, वो सब हर जगह नहीं चलेगा, हर जगह नहीं चलेगा। देखिए फलम यज़ल वज़ीअन फ़ी क़ौमी हत्ता हलक, उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सारे लोगों को बता दिया कि देखो ये गलत बोलता है। बाद में लोगों में मालूम हो गया कि कुरान की गलत आयत का मतलब बोलता है। तो मालूम यह हुआ कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माने में कोई आदमी इस्लाम की गलत तर्जुमानी नहीं कर सकता था, कुरान और हदीस को गलत नहीं बोल सकता था। ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। आज कैसे कैसे लोग हैं कुरान को कैसे कैसे अपने मतलब पर बयान करते हैं। एक और चीज़ जिसके बारे में कहते हैं थानियन क़त शजरतर रिज़वान, एक शजरतर रिज़वान, एक थोड़ा डिटेल में आप इसे सुन लें, इसलिए कि ये उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर एक तरह का ये भी है, तो हम देखेंगे कि वाकई ये बात है। बैत रिज़वान, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दरख्त के नीचे बैत किया था, उसको बैत रिज़वान कहते हैं। तो उसके बारे में कहते हैं ये सुलह हुदैबिया के मौके पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस दरख्त के नीचे सहाबा कराम से बैत ली थी, उसका जिक्र कुरान मजीद में है। तो लोग बोलते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस खलीफे उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस दरख्त को कटवा दिया जिसका जिक्र कुरान में है, तहत शजरा फअलिमा मा फी कुलूबिहिम, तो उसका जिक्र कुरान मजीद में है। हज़रत उमर फ़ारूक ने उस दरख्त को क्या कर दिया, अस्सलाम अलैकुम, हज़रत उमर फ़ारूक ने उस दरख्त को क्या कर दिया, काट दिया। आपको भी सुनने में लगता है कि अरे कुरान में जिस दरख्त का जिक्र आया, सहाबा कराम ने जिस दरख्त के नीचे बैठे और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस दरख्त के नीचे बैत लिया, उस दरख्त को क्या कर दिया गया, काट दिया गया। तो इस सिलसिले में दो बातें हैं, इसको ज़रा आप तफसील से सुन लें। लम यक्ता उमर, पहली बात यह है कि उमर फ़ारूक ने उस दरख्त को क्या नहीं किया, नहीं काटा। एक बात उलमाए कहते हैं कि उस दरख्त को उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने क्या नहीं किया, नहीं काटा। उसकी दलील इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने इसमें कहते हैं अब्दुर्रहमान तारिक बिन अब्दुर्रहमान से, इसलिए कि उस दरख्त, वो दरख्त कहाँ है हज़रत उमर को भी मालूम नहीं था, काटना तो दूर की बात, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को भी मालूम नहीं था कि वो दरख्त कहाँ है, अल्लाह सिवाय अल्लाह के अल्लाह ने उस दरख्त को ओझल कर दिया था। ये देखिए इन तलक तो हाजन, तारिक बिन अब्दुर्रहमान कहते हैं कि मैं हज के लिए निकला, फमरतु बिकौमिन युसल्लून, एक जगह मैंने देखा कि लोग नमाज पढ़ रहे हैं, लोग नमाज पढ़ रहे हैं। कुल तुमाहत अल मस्जिद, मैंने पूछा कि यहाँ क्या लोग जमा हो नमाज पढ़ते हैं, ये क्या तो भी खास जगह है कि जहाँ लोग नमाज पढ़ते हैं। कालू हादी शजरा,
वहाँ एक दरख्त था, लोगों ने कहा कि यहाँ एक दरख्त है, हैथु बाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैअत रिज़वान, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दरख्त के नीचे बैत की है। क्या है? बैत की है। फ़ातैतु सईद इब्न अल-मुसैयिब फ़अख़बरतुहु, तो मैं सईद इब्न अल-मुसैयिब के पास आया, मैंने उनको बताया, तो मैंने उनसे पूछा, حدثني ابي انه كان في من بايع رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت الشجره, तो उन्होंने कहा कि मेरे अब्बा उस बैत में थे जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस दरख्त के नीचे बैत ली थी। فلما خرجنا من العام المقبل, दूसरे साल जब हम लोग वहां पहुंचे, نسيناها, तो हमको वो दरख्त नहीं मिला, अल्लाह ने हमको क्या कर दिया, भुला दिया। فلم نقدر عليها فقال سعيد ان اصحاب محمد صلى الله عليه لم يعلموها وعلمتموها انتم, तो सहाबा इकराम को मालूम नहीं था और तुमको मालूम हो कि वो दरख्त कौन सा है। तो पहले तो बात ये मालूम हो गई कि उमर फारूक رضی اللہ تعالی عنہ ने उस दरख्त को नहीं काटा, इसलिए कि उनको मालूम ही नहीं था, अल्लाह ताला ने उस दरख्त को ओझल कर दिया था। उसके बाद वो कहते हैं, दूसरी बात उन्होंने यहाँ एक बात और बताई कि एक दरख्त को हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह इन मकानहा मालूम लिबादिहिम वअन उमर क़ता अश्शजरा, तो कहते हैं और एक बात ये बताई गई कि उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक दरख्त को काटा है, मतलब सहाबा इकराम को या बाद में आने सहाबा इकराम के बाद जो लोग आए हैं उनको मालूम नहीं था, सहाबा इकराम के ज़माने की बात है, तो उनको मालूम नहीं था कि वो दरख्त का है, लेकिन कोई भी एक दरख्त ऐसे मशहूर हो गया था और वहाँ लोग नमाज पढ़ने लगे, ये बात किसको मालूम हुई, हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु, तब उस दरख्त को हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु क्या किया, कटवा दिया। तो मालूम ये हुआ कि जो असल दरख्त था वो दरख्त तो ओझल था, वो तो किसी को नहीं मालूम था, जिस दरख्त को कटवाया था वो दरख्त वो नहीं था जिसके नीचे बैत हुई थी, एक नामालूम सा दरख्त था जिसके पास वो लोग नमाज पढ़ रहे थे, उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उसे कटवा दिया। इसीलिए वो कहते हैं, अल हासिल यमकिनुल जम्उ बैन हाज़िहिल आथार बिअन युक़ाल इन उमर क़द क़ता शजरा, उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस दरख्त को कटवाया, वलाकिन लैसत हिया शजरतल हुदैबिया, लेकिन वो हुदैबिया वाला दरख्त नहीं था जिसके नीचे बैत हुई थी, लियन्नहु, इसलिए कि उसकी जगह किसी को मालूम नहीं थी, उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस दरख्त को कटवाया था जिसके नीचे लोग जमा होकर नमाज पढ़ते थे, बरकत का ख्याल करते थे, तो उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस गलत चीज़ को ख़त्म किया कि लोग कहीं उस दरख्त को अज़मत से देख न लें, जैसे आज हमारे पास होता है दरख्त, जैसे भी होता है या तो वहाँ मंदिर बन जाता है या तो दरगाह बन जाता है, दो में से एक हो जाता है। तो इसे डर कर हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने क्या कर दिया, उसको ख़त्म कर दिया, उस दरख्त को ख़त्म कर दिया। तो अल्लती अन्नहा शजरा अल्लती बाया अस्सहाबा अन्नबी सहाबत अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहतहा बैअत रिज़वान लम्मा रअ अन्नास यंताबूनहा वयुसल्लूना इंदहा, और लोग बड़ी कसरत से जाकर वहाँ नमाज पढ़ते थे, तो उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उसे ख़त्म कर दिया। तो ये फितनों को रोकने का एक और चीज़ था। इसके बाद एक और चीज़ जिसका इन्होंने जिक्र किया है, अस्सरामतु फित्तआमुल मा अमाकिनिल मुनकरात, कहीं भी अगर कोई गलत चीज़ होती है हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु देखते हैं तो उसको उन्होंने क्या कर दिया, ख़त्म कर दिया। यहाँ लिखते हैं, अहरक उमर रज़ी अल्लाह अन्हु बैत रुवैशद अस्सक़फ़ी, एक साहब थे उनका नाम था रुवैशद अस्सक़फ़ी, उनके घर को उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जला दिया। क्यों जलाया? हानूतन लिशराब, वो शराब की एक दुकान, उसकी एक शक्ल थी। वकान उमर रज़ी अल्लाह अन्हु क़द नहा, उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उनको मना किया था, यानी बाद में आने वाले लोग थे, बहुत मना किया। قال راوي الخبر فلقد رأيته يلتهب كأنه جمرة,
ऐसे आग लगी जैसे आग का शोला जल रहा था। हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उसे ख़त्म कर दिया। तो मालूम यह होता है कि बुराइयाँ जहाँ होती हैं उसे क्या करना चाहिए, ख़त्म कर देना चाहिए, जबकि आपके ताकत में हो। आज आप यहाँ नहीं कर सकते हैं, आपके ताकत में नहीं, आप बोल सकते हैं, अल्लाह से दुआ कर सकते हैं, नमाज के वक्त हम ये मार्केट की दुकानें बंद नहीं कर सकते, जुमा उधर होता रहता है, यहाँ कारोबार होता रहता है, और सबको मालूम है कि जुमे के वक्त कारोबार हराम है, हम उनके लिए हिदायत की दुआ कर सकते हैं, हम उनको सिर्फ बोल सकते हैं। इसी तरह एक और चीज़ जिसके बारे में कहते हैं कत्लु सहरा, उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जादूगरों को भी कत्ल किया। जादूगर अन अम्र इब्न दीनार समिया बजाला युहद्दिथ अम्र इब्न औस व अबिश्शाथा काला كنت كاتبا لجزء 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 بن معاويه تو कहते اقتلوا كل ساحر। حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے خط لکھ کر سارے فرامین جاری کیے, عمر رضی معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ خط بھیجا, اس میں یہ تھا کہ اقتلوا كل ساحر, جو بھی جادوگر ہیں اسے کیا کرو, قتل کرو, اسلامی مملکت ہے تو جادوگر کی سزا قتل ہے, वाकई में वो जादूगर होना चाहिए। आजकल कैसा है, किसी के खिलाफ कोई दुश्मनी है तो उसे कुछ भी क्या बोल देंगे, जादूगर बोल देंगे, जादूगर बोल देंगे। तो मैंने जुमे में एक बात सुनाई, मैं आपको भी वो बात सुनाना चाहता हूँ, बहुत अच्छी बात है, इसको सुनकर आप किसी के खिलाफ कुछ बोलेंगे नहीं, किसी के खिलाफ क्या करेंगे, कुछ बोलेंगे नहीं। आज ऐसे होता है, आपसे दुश्मनी है, मैंने एक स्टोरी बना दी, इधर इस भाई ऐसे वैसे, आपको मुझसे दुश्मनी, आपने एक स्टोरी, मेरे तार शेख साहब ऐसे, एक साहब हैं उनको क्या भी काम नहीं, सुबह उठे तो फोन, हाँ ऐसा करते हैं, ऐसा करते हैं, हाँ ऐसा चल रहे को है। तो कहते हैं एक बड़े उम्र के बुजुर्ग थे, कहीं जा रहे थे, अचानक एक नौजवान भी अचानक उनके साथ अचानक रास्ते में आ गया, टक्कर हो गई। उम्र बड़ी बुजुर्ग साहब को जरा चोट आ गई, अब नौजवान शर्मिंदा माफी चाह रहा है कि अब बुजुर्ग ऐसे हैं उसे मार भी नहीं सकते, इन्हों खुद ज़यीफ़ हैं, कमज़ोर हैं, लेकिन बोला इसे बदला लेना, मैं क्या तुम्हें क्या करना, इसे इसे इंतकाम लेना, इसे रिवेंज लेना। तो अब दुश्मनी पनप रही है दिल दिल में, कैसे मैं उससे इंतकाम लूँ कैसे। तो उन्होंने कहा अच्छा मैं इतना तो कर सकता हूँ नहीं, जो भी आया बा उन्हें चोर बा उन्हें क्या बोले हजरत, चोर वो चक्का वो एक नंबर का लुटेरा, पता नहीं क्या क्या बोला क्या क्या बोला। और गांव में जब भी कोई ही चोरी होती लोग जाकर उस नौजवान को पकड़ लेते, हजरत बोले आप चोर हैं लुट, बड़ी मुश्किल से बदनामी का दाग धब्बा मिटाने लगा। और ले देकर एक मर्तबा गांव का जो वडेरा था पंचायत जो सरपंच था उसके पास पहुंचा, बोला कि देखिए मेरा ये मामला है, मैंने बुजुर्ग से गलती से उनसे ऐसा हो गया था और बुजुर्ग मेरे खिलाफ महाज बनाए हैं और लोगों में मुझे बदनाम कर रहे हैं। तो सरपंच ने कहा कि इसका क्या ये है, तो बुजुर्ग ने कहा कि चलिए ऐसा कीजिए कि मुझे माफ कर दीजिए, मैंने जो नौजवान के हक में जो बोला है मुझे माफ कर दीजिए। तो नौजवान, तो सरपंच ने कहा कि ऐसे कैसे हो सकता है कि माफ करें, एक शर्त पर माफी मिल सकती है, जरा गौर से सुने शुएब साहब, एक शर्त पर, एक शर्त पर माफी और कुछ नहीं क्या, और एक शर्त पर माफी हो सकती है, वो माफी ऐसे है कि आप ऐसा करें कि छोटे छोटे कागजात पर आप लिखें जो जो बातें इस नौजवान के ताल्लुक से आपने लोगों को बोली हैं और उसे ऐसे हवा में उड़ा दें। तो बोला ठीक है, उसने लिख के बहुत सारे कागजात में लिख के पुरजे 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 लिख के उड़ा दिया। और दूसरे दिन फिर सरपंच के पास गया कि मैंने काम कर दिया, मेरी जो गलतियां हैं उससे मुझे दरगुजर कर दी जाए, मुझे माफ कर दिया जाए। तो सरपंच ने कहा कि हाँ जरूर हम माफ करेंगे, लेकिन एक शर्त पर, कल जो कागज के टुकड़े आपने उड़ाए हैं उसे दोबारा जमा करके आप हमारे पास लाएं। अब बूढ़ा आदमी बोला मैं तो रहा बूढ़ा, आपने उड़ाने को कहा मैंने उड़ा दिया, अब वो जमा करके कहां से लाऊं। तो सरपंच ने कहा कि जो बातें आपने उड़ाई हैं ये वही खतरनाक बातें हैं, पता नहीं कहां कहां तक उड़ गई हैं,
अब उसे कौन कहां से जमा करेगा। इसीलिए किसी के ताल्लुक से बात उड़ाने से पहले हजार बार सोचो। अद्दीन व नसीहा, दीन खैर काही का नाम है। किस नौजवान को बेइज्जत आप कर रहे हैं, किसके अखलाक पर धब्बे डाल रहे हैं, किस मासूम औरत की इज्जत पर दाग लगा रहे हैं। इसीलिए जबान खोलने से पहले हजार बार सोचो, कहीं कि आपकी जबान से निकली बात हवा का पर उड़ाकर कहीं उड़ ना जाए। लोग पता नहीं कैसे कैसे आपके ताल्लुक से समझ लें, मेरे ताल्लुक से समझ लें। तो ये बहुत बहुत नाजुक चीज है। इसीलिए बताया गया हसाइद अलसिनतिहिम, लोग जबानों से जहन्नम में घसीटे जाएंगे। ये जबान बदतरीन चीज है। तो कभी नशे में मालूम नहीं पड़ता है कि मैं किसके ताल्लुक से क्या कह रहा हूं, लेकिन उसका अंजाम बहुत बहुत गलत होता है। तो उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उक्तुरु कुल्ल साहिर कहा कि ये हर जादूगर को कत्ल कर दिया जाए। वाकई अगर कोई जादूगर है तो वाकई उसे कत्ल कर दिया जाएगा, इसलिए कि वो अल्लाह ताला का नाफरमान है और जादूगर कुफ्र करता है, जैसे कुरान मजीद ने कहा गुनाह कबीरा में से है। वक़त्लु सहरा लहू शुरूत इंदल फुकहा, और जादूगर को जो कत्ल करना है उसके लिए भी बहुत सारे कंडीशन बताए गए हैं। बिमन यस्तहिल्लु सहर, जो जादूगरी को हलाल समझ कर करता है, और यकिर्रु बिताअतिही लिश्शयातीन, या शैतानों की मुकम्मल इताअत करता है, शैतानों की इताअत करता है वह। वबिस्सहरा الذين ادخلوا ضررا على مسلم, या ऐसे बहुत सारे जादूगर जो मुसलमानों का नुकसान करते हैं, ऐसे सारे जादूगरों को कत्ल कर दिया जाएगा, जैसे उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में ऐसा बहुत सारा हुआ है। तो ये सारी बातें थीं जो हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु ने फितनों के बाप के लिए, फितनों की रुकावट के लिए क्या क्या किया है उसके बारे में हमने बताई हैं। और कुछ बातें हमारे पास हैं, इंशाअल्लाह उसी को सुनकर हम ख़त्म करते हैं। कुछ बातें तो हमने कहा कि उमर रज़ी अल्लाह तआला की जो हैबत अल्लाह तआला ने उनको अता की थी, हैबत कैसे थी इसकी मिसाल एक बयान करते हैं। कहते हैं साद इब्न अबी वक्कास रज़ी अल्लाह अन इस्तअज़न उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। बहुत सारी औरतें बैठी हुई थीं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में, औरतों के हिस्से में, और ज़ोर ज़ोर से सवाल जवाब या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ पूछ रही थीं। तो कहते हैं वइंदहु निस्वतुम मिन कुरैश आलियत अस्वातहुन अला सौते, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ से भी उन लोगों की आवाज़, औरतें जब बात करती हैं तो आवाज़ वैसे बढ़ जाती है, नहीं जिनको तजुर्बा है वो लोग जानते होंगे। तो औरतें जब बात करते हैं, वैसे घर में भी तजुर्बा आ जाता है, तो औरत की आवाज़ कुछ क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। इस्तअज़ना उमर कुमना फबादरना अलहिजाब, उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इजाज़त मांगी। जैसे ही औरतों ने देखा कि उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आ रहे हैं, सारी औरतें उठकर क्या हो गई, हिजाब में पूरी इधर से उधर हो गई। فأذن له رسول الله صلى الله عليه وسلم حضرت عمر رضي الله تعالى عنه اندر آئے تو فقال عمر تو حضرت اللہ کے نبی صلى الله عليه وسلم حضرت عمر کو دیکھ کر ہنسنے لگے حضرت عمر نے کہا اللہ آپ کو ہساتا رہے تو فقال النبی صلى الله عليه وسلم عجبت من هؤلاء الا كن عندي مجھے بڑا تعجب ہوا ان عورتوں پر جو یہاں सवाल जवाब कर रही थी, जैसे उन्होंने तुम्हें आते देखा सब यहां से निकल कर क्या हो गई, रफू चक्कर हो गई। तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला फलम्मा समिअना सौतका इब्तदरन अलहिजाब قال عمر فانت حق ان يهبنا يا رسول الله। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला ने कहा कि अल्लाह के रसूल, आपका ज्यादा हक बनता था कि औरतें आपसे डरें। तो ثم قال عمر يا عدوات انفسهن, तो फिर उन्होंने औरतों से खिताब होकर कहा, मुखातब होकर कहा कि आए जान की दुश्मनों,
अल्लाह के रसूल से नहीं डरती हो, मेरे आने पर सारी डर जाती हो, तो तब उन्होंने कहा नाम अंताफव वअगलव मिन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो कहा कि हाँ बात सही है, तुम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा सख्त दिल हो, ज्यादा सख्त हो। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में कहा तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया इब्न अल खत्ताब, ऐ खत्ताब के बेटे, वल्लदी नफ्सी बियदिह मा लक्यक शैतान सालिकन, शैतान जब तुम्हें किसी रास्ते में देख लेता है तो अपना रास्ता शैतान भी बदल लेता है, वो इल्म की वजह से, जो इल्म अल्लाह ताला ने हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अता किया था। तो बात कहने की यह है, और भी बहुत सारी बातें हमारे पास हैं, इसी पर मैं बस करता हूँ, और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जो फितनों को रोकने सद्देबाप का जो तरीक़ा था, उसकी बहुत सारी बातें हमने सुनी, और हमें ज़रूरत इस बात की है कि मुआशरे की फ़िक्र करें, मुआशरे की इस्लाह की फ़िक्र करें, ख़ास कर जिन इलाक़ों में हम हैं, ये अल्लाह ताला की तरफ से हमारी ज़िम्मेदारी है, इस ज़िम्मेदारी को निभाना यह आपका और मेरा फ़र्ज़ है। और अल्लाह ताला कल क़ियामत के दिन हम सबसे पूछेंगे, इसलिए कि हम बाशऊर लोग हैं, ज़िम्मेदारी का एहसास रखते हैं, और जो कुछ हो रहा है उसका पता हमको है, हम ऐसे नहीं कि अंधे और बहरे हैं, हम रोज़ाना सुनते हैं, जानते हैं, देखते हैं, उसके बावजूद इस्लाह की फ़िक्र नहीं करेंगे, अल्लाह ताला के पास हम हशर में क्या मुँह दिखाएंगे, उन सहाबा इकराम को, उन सालेहीन को, उन मुत्तकियों को जिन्होंने दीन हमारे हवाले किया है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको शरीयत का पाबंद बनाए, हमारे हौसलों को, अज़ाइम को मजबूत करे, और हमें हिम्मत दे, हौसला दे कि हम मुआशरे को सुधार सकें, मुसलमानों में तौहीद की आबियारी कर सकें, तौहीद लोगों को समझा सकें। इसीलिए मैंने बार बार कहा कि सलफ़ कहते हैं कि तौहीद ये सबसे अहम चीज़ है, हमारे मुआशरे में कोई शराबी आ जाता है, कोई बदकार आ जाता है, तो हम उसे समझते हैं कि बहुत बड़ा पापी है, यकीनन बहुत बड़ा पापी है, लेकिन उससे बड़ा गुनहगार वो है जो कब्रों पे सजदा करता है, जो मुशरिक है, कब्रों का तवाफ़ करता है, ये इस बड़े गुनाह से ज़्यादा उसका गुनाह है। तो प्रायोरिटी के हिसाब से सबसे पहले तौहीद पर आपको काम करना है, तौहीद पर मैं और आप काम करेंगे तो बाकी चीज़ें खुद ब खुद ख़त्म हो जाएंगी, अल्लाह ताला सारी चीज़ों को ख़त्म कर देगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब की दुआओं को शर्फ़ कबूलियत बख्शे, अल्लाह ताला हमारे आमाल को कबूल फरमाए, अल्लाह ताला आलम इस्लाम में जहाँ जहाँ मुसलमान परेशान हैं, अल्लाह ताला सब की हिफाजत फरमाए, सब की निगहबानी फरमाए, अल्लाह ताला हमारी इन कोशिशों को अपने दरबार में मकबूल फरमाए। इन्नल्लाह मलाइकतहु युसल्लून अला नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته।